बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शायद ऑटो इस्लामाबाद से आज की ये वीडियो है होंडा विज़ल पे। 2016 मॉडल गाड़ी है होंडा विज़ल। गाड़ी में जो कोड आ रहा है वो है P0301 और P0300 रैंडम का और मिस फायर नंबर 1 सिलेंडर का ये कोड आ रहा है इसमें। ये जो कोड है इसमें P0301 मिस फायर रैंडम में P0300 रैंडम मिस फायर और सिलेंडर 1 का होंडा विज़ल 16 मॉडल गाड़ी में। इसमें अक्सर प्लग का भी मसला आ जाता है, लेकिन जो गाड़ी में ज़्यादातर फॉल्ट है P0300 का कोड आ जाए तो इसमें इसके प्लग लगे हुए हैं गाड़ी में। लेकिन हर प्लग के गेज के लिहाज से मुख्तलिफ गेज किया हुआ है। गेज के अलावा जो गाड़ी का मसला आता है इस कोड में, ये अक्सर मैंने प्लग भी लगाए, कोड क्लियर नहीं होता इसके। ये हमने ये खोला हुआ है इसका इंटेक प्लग, इस पे खोले हुए हैं, EGR खोला हुआ है इसका। और सबसे जो लाजमी चीज़ है इसमें EGR और EGR की मेन ब्लॉक हो जाती है। ये देखिए, ये इसका इंटेक खोला हुआ है, इंटेक हमने अंदर से सर्विस करना है इसका। गाड़ी में बारीपन भी है, पिक का भी मसला है गाड़ी का, और गाड़ी साथ ही माइलेज का और हाइब्रिड पे गाड़ी कन्वर्ट नहीं होती। स्पोर्ट मोड पे ये गाड़ी जल्दी आ जाती है। इसके अंदर जो कार्बन है ये EGR में काफी कार्बन इसमें अंदर बना हुआ है। ये इसके EGR खुले हुए हैं। ये इसका EGR है इसमें। ये देखो यार इसका बिल्कुल ब्लॉक पड़ा हुआ है। थ्रॉटल बॉडी इसकी ये पोजीशन है थ्रॉटल बॉडी के। इंटेक इसका काफी गर्म है, और इसी तरह ये की दूसरी साइड जो है वो भी इसी तरह कार्बन से, दूसरी साइड भी कार्बन से बने हुए। इसी तरह इलेक्ट्रिकल EGR जो है उसमें भी काफी कार्बन बना हुआ है। मिस फायर का जिस वक्त इसमें कोड आता है, क्योंकि मैंने पहले भी गाड़ी खोली और काफी इसमें दूर तक काम किया, हेड भी खोला, वाल का काम किया, लेकिन इस गाड़ी में ज्यादातर जो मसले आते हैं, टैप खोल के आपने इसका EGR खोलने, फ्यूल पंप इसका सर्विस करना है, प्लग इनटेक और थ्रॉटल। जो मसला हल होगा आपका वो EGR और फ्यूल पंप से होगा। इसके अलावा बाकी सर्विस करें चीजें, फ्यूल पंप को भी चेक करेंगे, हम खोलेंगे, और EGR इसका हम ये सर्विस करेंगे। इसकी EGR की यहाँ पे सारी फिटिंग है। कैटालिटिक कन्वर्टर भी हम खोलेंगे, क्योंकि गाड़ी में जो बारीपन है वो कैटालिटिक कन्वर्टर के सर्विस से खत्म होगा और फ्यूल पंप से। ये इसकी हम मुकम्मल ट्यूनिंग करके इसका जो P0101 का कोड और साथ P0300 का कोड है मिस फायर का, ये इंशाल्लाह इसमें क्लियर हो जाता है। जब जिस तरह होंडा विज़ल गाड़ी में अक्सर ये चीज आती है, और अगर आपको वैसे चेक करना हो तो इसकी इग्निशन कोयलें जो होती हैं वो आप चेंज कर दिया करें। एक नंबर वाली की जिस नंबर पे कोड है उसको दूसरी साइड पे लगाने का तरीका होता है, प्लग चेंज करके लगाने, क्योंकि मैंने तो इस तरह किए हुए पहले और मसला हल होता नहीं है। लेकिन आपने अगर मेरे प्लग में इग्निशन कोयल में
या इस तरह इनके प्लग में, प्लग इसके बिल ये पड़े थे प्लग में, इग्निशन कोयल में या इंजेक्टर में। आपने डाउट हो तो आप उसकी जो नंबर फायर है उसको चेक कर लें और फिर उसके बाद आप गाड़ी को चेक कर लें। लेकिन अगर उससे ज्यादा बेहतर है अगर EGR खोलेंगे तो EGR से आपको अंदाजा हो जाएगा। देखिए ये जगह, ये देखिए इसकी EGR गियरलिंग हुआ, इसकी EGR की गियरलिंग, ये सारी गियरलिंग आपको इसमें कार्बन देखें। क्योंकि EGR वाल के साथ ऐसा नहीं होता है, इस तरह है तो जो EGR का वाल होता है उसके नीचे, जिस वक्त इसका वाल खुलता है उसके नीचे ये कार्बन चला जाता है तो उसमें गाड़ी में मिसफायर आ जाता है। ये जो मिसफायर इसमें आज मिसफायर आ जाता है इस वजह से, सिर्फ ये वाला कार्बन उठ के जब EGR की तरफ जाता है, वाल की तरफ, वाल में आपको दिखाता हूँ जिस वाल की मैं बात कर रहा हूँ वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। ये तो ये इसकी EGR की पोजीशन है। इसी तरह इसकी ये पूरी जो गियरली है क्रॉसिंग होती है दूसरी साइड पे, इसको सर्विस करना। ये EGR का जो वाल, ये वाल लगा हुआ है, इसको आप यहाँ से बैटरी से प्लस माइनस दे के वाल को खोल भी सकते हैं, सर्विस भी कर सकते हैं। और इसके अंदर तो ये सारा कार्बन यहाँ से स्प्रे मार के आप ये कार्बन इसका निकाल सकते हैं। जिस वक्त इसमें ये सारा कार्बन अगर साफ हो जाए तो दोबारा EGR वाल के नीचे कार्बन नहीं आएगा तो ये हवा नहीं लेगी यहाँ से। गाड़ी में जो मिसफायर का कोड होगा वो खत्म कर लेगी। होंडा डीजल में आपने हमेशा ये चीज याद रखनी है कि इसमें EGR खोल के EGR को आपने लाजमी सर्विस करनी है। ये भी इसका थ्रॉटल सर्विस हो गया। थ्रॉटल की सर्विस के बाद की ये पोजीशन है। अब इसका इलेक्ट्रिकल EGR ये भी सर्विस कर दिया, मैकेनिकल EGR और इंटेक इसका ये सर्विस हो गया। अब इसके साथ हमने ये इसका फ्यूल पंप खोलने, ये फ्यूल पंप जिसकी लोकेशन है साथ इंशाल्लाह इसकी हाइब्रिड बैटरी भी सर्विस करेंगे। ये जो गाड़ी हमारी क्लियर हो गई है और इसमें 3036 और 30300 का रैंडम का कोड था। गाड़ी पे हमने राउंड लगा लिया तकरीबन 15-20 किलोमीटर पे और गाड़ी बिल्कुल क्लियर है। तो इंशाल्लाह जो नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा वो आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त और